हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हमारा आज का टॉपिक बच्चों की सर्दी खांसी कफ बहती नाक के ऊपर है। बच्चों में सर्दी के क्या लक्षण हैं। आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें हमारी नई और लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। रात में आने वाली खांसी से बचने के लिए आप बच्चे को गर्म पानी पिलाएं। इससे गले में मौजूद बैक्टीरिया ख़त्म हो जाता है, कफ भी पिघल जाता है। आपको ध्यान ये रखना है कि पानी ज़्यादा गर्म ना हो। आप पहले चेक करिए, उसके बाद बच्चे को पिलाइए। बच्चे को हाइड्रेट रखने की कोशिश कीजिए। बच्चे को सर्दी खांसी बुखार है तो आप बीमार व्यक्ति से बच्चे को ज़रूर दूर रखिए और बच्चे की साफ़ सफाई का विशेष ध्यान दीजिए। अगर बेबी को बुखार है, ठंड है, फीवर है तो आप बेबी के अच्छे से ढक कर रखिए और पैरासीटामोल दीजिए, लेकिन डॉक्टर से पूछकर। अगर बेबी की नाक भरी हुई है तो आप सलाइन ड्रॉप का यूज़ कीजिए। इससे जो बंद नाक को साफ़ करने के लिए आप डॉक्टर से ले सकते हैं, लेकिन बिना परमिशन के डॉक्टर को आपको नहीं लेनी है। डॉक्टर से ज़रूर पूछिए और बेबी की जो नोज़ है उसको क्लीन रखिए। आप अगर बेबी को सर्दी खांसी के साथ साथ बुखार आता है तो आपको ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। फीवर में अक्सर सर्दी और खांसी की मात्रा काफ़ी बढ़ जाती है। बच्चों की साफ़ सफाई का विशेष ध्यान दीजिए। बच्चे के आसपास की सभी चीज़ों को साफ़ रखिए। डस्ट और धूल की वजह से भी अक्सर सर्दी से खांसी हो सकती है। आप डॉक्टर से पूछ के बच्चे को एज और वेट के अकॉर्डिंग ही दवाई दीजिए, मन से कुछ भी ना दीजिए। अगर बच्चे को सर्दी खांसी लगातार है तो जो माँ फीडिंग करवाती है, अगर नवजात शिशु छोटा है, 6 मंथ से छोटा है, तो माँ का दूध ही सर्वोत्तम है। आप माँ का दूध ही पिलाएं उसको, ऊपर की कुछ भी चीज़ बिल्कुल भी ना दें। अगर आपको घरेलू उपाय करने के बाद भी बेबी को फ़ायदा नहीं होता है तो आप डॉक्टर को कंसल्ट कीजिए, डॉक्टर को ही दिखाइए। जो घरेलू उपचार नहीं हैं उनको मन से बिल्कुल भी ना करिए। अगर बेबी को सर्दी खांसी बुखार के साथ साथ उसकी आंखों में पानी आना, आंखें आना और आँख से लगातार पानी आता है तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए, क्योंकि और कोई सी बीमारी के भी सिम्टम्स हो सकते हैं। तो आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है बेबी की सर्दी खांसी में। अब हम यहाँ आपको कुछ घरेलू उपाय अपना बताएंगे जो आपको अप्लाई करने हैं। बच्चे को सर्दी खांसी या कफ की प्रॉब्लम है, सोते समय खरखर की आवाज़ आती है, तो आप ऑयल से बेबी की छाती और पेट की मसाज कीजिए। आप ध्यान ये देना है कि आपको ऑयल थोड़ा कुनकुना हो तभी आप मालिश करें। बच्चे को लगातार सर्दी है, ठीक नहीं होती है, तो आप मिल्क के अंदर गुड़ पिसा हुआ डाल सकते हैं। इससे बेबी की सर्दी में काफ़ी रिलीफ मिलेगा। गुड़ की तासीर गर्म होती है जो बच्चे को छाती में गर्माहट पैदा करेगी, लेकिन आप थोड़ा ही मात्रा में डालें। नेक्स्ट है शहद। आप बच्चे को शहद दे सकते हैं। आप शहद अगर अच्छा बना हुआ हो तो आप बेबी को चम्मच से भी खिला सकते हैं। इससे भी जो बेबी की सूखी खांसी और बलगम होगा उसमें उसे हेल्प मिलेगी बलगम निकलने में। ये काफ़ी अच्छा उपाय, इसकी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप जैतून का ऑयल यूज़ कर सकते हैं। अगर बेबी को लगातार सर्दी है, जैतून के ऑयल को आप थोड़ा गुनगुना कीजिए, उसके बाद बच्चे की छाती की और पीठ की अच्छे से मालिश कीजिए। ये उपाय आप रात में करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट है, इसके काफ़ी अच्छे परिणाम होंगे। नेक्स्ट है सरसों का तेल, लहसुन, अजवाइन और हींग। सरसों के तेल को आप अच्छे से गर्म कर लीजिए, उसमें हींग, लहसुन और अजवाइन को हल्का गर्म करें और बच्चे की छाती और पीठ की मालिश करें। अगर बच्चे को बार बार जुकाम हो जाता है तो ये काफ़ी अच्छा उपाय है। बच्चा सोते समय ठीक से सांस नहीं ले पाता, खरखर की आवाज़ आती है, तो आप 1 गिलास पानी लीजिए, उसको अच्छे से उबाल लीजिए और उसमें 4 चम्मच नमक डालिए और बेबी की नाक में ड्रॉपर की मदद से 2-2 बूंद बच्चे की नाक में डालिए। इससे बंद नाक होगी, बच्चे की खरखर की आवाज़ होगी, ये बंद हो जाएगी, काफ़ी अच्छा है। नेक्स्ट है हल्दी वाला दूध। बच्चे को सर्दी हो गई है, कफ है, जुकाम है, तो आप हल्दी वाला दूध दे सकते हैं। आपको 2 चम्मच हल्दी 1 गिलास दूध में अच्छे से कुनकुना करके बच्चे को पिलानी है। नेक्स्ट है शहद वाला दूध। शहद सूखी खांसी, बलगम, भरी हुई नाक, बंद नाक, खरखर की आवाज़ में काफ़ी अच्छा है। आप शहद वाला दूध रात में देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये काफ़ी अच्छा है, ये फ़ायदा ज़रूर करेगा अगर बेबी को सर्दी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम है तो।
बच्चे को भाप दें। बच्चे के कमरे में फेशियल स्टीमर या वेपोराइज़र की मदद से आप भाप फैला दें। अगर बच्चा छोटा है तो आप उसको गोद में लेकर बैठिए और थोड़ी दूरी बनाए रखिए और बच्चे का जो छाती में कफ जमा हुआ बलगम है वो आसानी से साफ़ हो जाएगा। ये भी काफ़ी अच्छा है। अगर बच्चा नवजात है, छोटा है, सांस लेने में दिक्कत होती है या चिड़चिड़ा होता है तो आप ये उपाय अपना सकते हैं। और बेबी को सर्दी से रिलेटेड कुछ परेशानी हो तो आप बच्चे को साफ़ सफाई का विशेष ध्यान दीजिए। बीमार व्यक्ति से दूर ज़रूर रखिए और बेबी को ज़्यादा से ज़्यादा तरल पदार्थ दें। आज की वीडियो में बस इतना ही। आपके कुछ क्वेश्चन हैं तो आप हमें कमेंट्स में पूछ सकते हैं। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो।